गांव में एक 4 साल का लड़का गोपाल था। उसे गायों से बहुत प्यार था। रोज वह बगीचे में खेलता और पास की गाय को रोटी खिलाता। एक दिन बारिश में वह गिर गया। तभी पास खड़ी गाय ने उसे अपनी जीभ से सहलाया और उठने में मदद की। गोपाल खुश हो गया और गाय को गले लगा लिया। तब से वे सबसे अच्छे दोस्त बन गए। शिक्षा पशुओं से प्रेम और दया करना चाहिए। गोपाल और गाय एक धूप भरे मैदान में एक साथ खेलते हैं। जैसे तितलियां उनके चारों ओर उड़ती हैं, जो उनकी नई दोस्ती की खुशी को दर्शाती है। एक हार्दिक दृश्य में गोपाल एक पेड़ के नीचे बैठा है, जबकि गाय उसके बगल में विश्राम कर रही है। दोनों छांव का आनंद लेते हुए और एक सुखद पल साझा करते हुए, जो पशुओं के प्रति स्नेह और प्रेम को दर्शाता है।